हेलो फ्रेंड्स, ये क्लासिक 350 है BS6। इसका BS6 ये देख रहे हैं। ये हमारा जो BS6 का यूनिट है, टोटल बॉडी वही है। इसमें इंजन में एक साउंड है, देख रहे हैं किस तरह बज रहा है। कट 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 करके, कट कट करके बज रहा है। साउंड है इसका, और कट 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 साउंड आ रहा है इंजन में इसका। देख रहे हैं क्या है। गाड़ी मात्र चली हुई है 5300। थोड़ा जूम कर लेता हूँ, कैमरा जूम अच्छे से नहीं हो रहा है। 5353 किलोमीटर चल रहा है। इसमें ये साउंड आ गया। सेल्फ का लगता है, सेल्फ का वन वे ख़राब है। BS6 मॉडल है, न्यू मॉडल, और इसमें ये प्रॉब्लम आ गया। कहते हैं नया गाड़ी है, पूरा नया गाड़ी है, उसमें कुछ नहीं हुआ है। सिर्फ 5000 किलोमीटर में ये प्रॉब्लम आ गया। और ये BS6 का इंजन है। यहाँ पे इसका प्रॉब्लम है। ये जो वन वे बेरिंग है आगे में लगा हुआ है, उसका शायद गोली वो स्प्रिंग टूट गया है।